everyone. Dear student, how are you? I hope all are fit and fine. आज हम चैप्टर 6 चिड़िया की बच्ची को आगे कंटिन्यू करेंगे, जिसमें एक छोटी सी चिड़िया की कहानी को हमने पढ़ा था। छोटी सी चिड़िया एक सेठ के बगीचे में जाकर एक पेड़ पर बैठ जाती हैं। सेठ और उसके बीच में बातचीत होती है। तो माधव दास ने कहा, मेरी भोली चिड़िया, तुम्हें देखकर मेरा चित्त प्रफुल्लित हुआ है। चित्त क्या होता है? मन, प्रसन्न होना। ठीक है, चित्त होता है मन और प्रफुल्लित होता है प्रसन्न होना। तो माधव दास ने फिर उससे आगे बातचीत करते हुए कहा कि मेरी भोली चिड़िया, तुम्हें देखकर मेरा मन खुश हुआ है। मेरा महल भी सूना है। कहते हैं उन्हें कि जो मेरा महल है वहाँ कोई नहीं रहता, बिल्कुल सूना है और बहुत बड़ा है। वहाँ कोई भी चहचाता नहीं है। चहचाहट का मतलब होता है चहचाता, यानी किसी का कोई शोर नहीं है। तुम्हें देखकर मेरी रागनियों का जी बहलेगा। जी बहलना मतलब मन को अच्छा लगेगा। तुम कहता है कि मेरा महल बिल्कुल सूना, तुम आ जाओगी, तुम कितनी प्यारी हो, यहाँ भी तुम क्यों न रहो, तुम आ जाओगी तो यहाँ तुम क्यों नहीं रह जाती। चिड़िया बोली फिर, देखिए, मैं माँ के पास जा रही हूँ, सूरज की धूप खाने और हवा से खेलने और फूलों से बात करने मैं जरा घर से उड़ आई थी। अब सांझ हो गई है, ठीक है, और माँ के पास जा रही हूँ। अभी अभी मैं चली जा रही हूँ, आप सोच न करें। कहती हैं कि आप सोच न करें, चिंता ना करें, मैं अपनी माँ से के पास जा रही हूँ, सूरज की धूप खाने, हवा से खेलने, फूलों से बात करने ही मैं यहाँ आ गई थी, जरा अपने घर से उड़कर। आप बिल्कुल चिंता ना करें, मैं अभी यहाँ से चली जाती हूँ। ठीक है, ये चिड़िया माधव दास से कहती है, जब माधव दास उसे कहता है। माधव दास ने कहा, प्यारी चिड़िया, पगली मत बनो, देखो तुम्हारे चारों तरफ कैसी बहार है। देखो, बाहर यानी हरियाली है। ठीक है, माधव दास कहता, चारों तरफ देखो अपनी नज़र दौड़ाकर, मेरे बगीचे में कितनी हरियाली है। देखो, वह पानी खेल रहा है, यानी पानी को फुहारों की तरह दिखाया गया था ना, उसको कहता खेल रहा है। उधर गुलाब हंस रहा है और भीतर महल में चलो जाने क्या क्या होगा। मेरा दिल वीरान है, वीरान यानी सूना है, वहाँ कब हंसी सुनने को मिलती है। मेरे पास बहुत सा सोना चांदी भी है, ठीक है, सोने का एक बहुत सुंदर घर मैं तुम्हारे लिए भी बनवा दूंगा। मोतियों की झालर उसमें लटकेगी। ठीक है, झालर यानी लड़ियाँ। कहता है कि मेरा तो घर सोने का, तुम्हारा भी बना दूंगा, तुम मुझे खुश रखना। मैं तुम्हें क्या चाहिए, माँ के पास बताओ क्या है, तुम यहाँ ही सुख से रहो मेरी भोली गुड़िया। ठीक है, तो माधवदास चिड़ियों को अनेक तरह के प्रलोभन देता है और उसे बताता है कि मैं तुम्हारे लिए क्या क्या कर सकता हूँ, और माँ के पास तुम्हारे इतनी सुख सुविधाएं तुम्हें नहीं मिलेंगी जितनी सुख सुविधाएं मैं तुम्हें यहाँ रहकर दे सकता हूँ। तो तुम यहाँ मेरे पास रह जाओ, मेरा मन बहलाओ, मैं तुम्हें सोने का बना दूंगा। तुम्हारा महल, तुम्हारा सब चीज़ें तुम्हारे आसपास बहुत ही सुंदर होंगी। ठीक है, और तुम मुझे खुश रखना। तो कहता है कि तुम, मेरा जो दिल है ना वो बहुत ही वीरान है, यानी बहुत ही सूना है। ठीक है, तुम आ जाओगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा मेरी भोली गुड़िया। ठीक है, तो चिड़िया को बार बार समझाने की कोशिश करता। चिड़िया इन बातों से बहुत डर गई। वह बोली, मैं भटक कर तनिक, यहाँ भटक कर यानी रास्ता भूल कर, तनिक आराम के लिए इस ढाली पर रुक गई थी। अब भूल कर भी ऐसी गलती नहीं करूँगी। मैं अभी यहाँ से उड़ी जा रही हूँ। ठीक है, कहती हैं कि मैं तो भूलकर ऐसी गलती कभी नहीं करूँगी, मैं उड़ी जा रही हूँ। मुझे अपने तुम्हारी बातें मेरी समझ में नहीं आती हैं। मेरी माँ के घोंसले के बाहर बहुत तेरी सुनहरी धूप बिखरी रहती है। बहुत तेरी का मतलब है बहुत सारी, सुनहरी होता है सोने के रंग जैसी, धूप बिखरी रहती है, यानी सोने के जैसी धूप हमारे यहाँ भी बिखरी रहती है, मेरी माँ के आंगन में, घोंसलों में। मुझे और क्या करना है, दो दाने माँ ला देती है, और जब मैं घर खेलने बाहर जाती हूँ तो माँ मेरी, जब मैं बाहर चली जाती हूँ तो माँ मेरी बाट देखती रहती है। बाट यानी इंतजार करती रहती है, मेरी प्रतीक्षा करना यानी इंतजार करती रहती है मेरे लिए। मुझे तुम और कुछ मत समझाओ। कहती है कि मेरी माँ ही मेरे लिए सब कुछ है, मुझे कुछ मत समझाओ, मैं अपनी माँ की हूँ। ठीक है, मेरी माँ मुझे सब कुछ देती है और मुझे करना ही क्या है, मुझे नहीं पता आप मुझे क्या कहे जा रहे हो। ठीक है, चिड़िया बहुत ही नादान होती है। तो माधव दास ने कहा, भोली चिड़िया, तुम कहाँ रहती हो, तुम मुझे नहीं जानती हो। ठीक है, कहती है कि तुम कहाँ रहती हो, तुम मुझे नहीं जानती। चिड़िया,
कहती फिर कि मैं तो माँ को जानती हूँ, भाई को जानती हूँ, सूरज को और उसकी धूप को जानती हूँ, ठीक है, घास पानी और फूलों को जानती हूँ, महामान्य, महामान्य क्या होता है, आदरणीय। तुम कौन हो, मैं तुम्हें तो नहीं जानती। ठीक है, तो चिड़िया कहती है कि मैं तो अपनी माँ को, सूरज को, धूप को, घास को, फूल को, सबको जानती, तुम्हें नहीं जानती। माधवदास तुम बहुत भोली हो चिड़िया, तुमने मुझे नहीं जाना, तब तुमने कुछ नहीं जाना, मैं ही तो हूँ सेठ। माधवदास, सेठ यानी धनी आदमी, कहता है कि मैं ही तो हूँ सेठ। माधवदास यानी बहुत धनी आदमी, मेरे पास क्या नहीं है, जो मांगो मैं वही दे सकता हूँ। कहता है मेरे पास है क्या नहीं, जो तुम मांगोगी वही आपको मिल जाएगा। मेरी भोली चिड़िया, तुम मुझे नहीं जानती तो तुम कुछ भी नहीं जानती। ठीक है, तो माधवदास भोली चिड़िया को बहलाने की कोशिश करता है और उसको कहता है कि मैं तुम्हें इससे भी बहुत ज़्यादा दे सकता हूँ। ठीक है, यहाँ आपको सभी कुछ मिलेगा चिड़िया, पर मेरी तो छोटी सी जात है। जात का मतलब क्या होता है, प्राणी, यानी मैं तो एक छोटी सी प्राणी हूँ, आपके पास तो सब कुछ है, तब मुझे जाने दीजिए। कहता है कि जब आपके पास इतना ही सब कुछ है, मैं तो एक छोटी सी हूँ, ठीक है, मैं तो छोटी सी प्राणी हूँ, तो मुझे जाने दीजिए। माधवदास, चिड़िया तू निरी अनजान है। निरी अनजान यानी बिल्कुल भी पता नहीं होना, तुझे तो बिल्कुल कुछ भी नहीं पता। चिड़िया को कहता है मुझे खुश करेगी तो तुझे माला माल कर सकता हूँ, माला माल कर दूंगा तुझे, यानी पैसे वाली तुझे बना दूंगा। चिड़िया तुम सेठ हो, मैं नहीं जानती सेठ क्या होता है, पर सेठ कोई बड़ी बात होती होगी, मैं अनसमझ ठहरी। अनसमझ मतलब ना समझ ठहरी। कहती है कि सेठ बहुत बड़ा होता होगा, मुझे नहीं पता, मैं तो ना समझो। माँ मुझे बहुत प्यार करती है, वह मेरी राह देखती होगी। राह देखना यानी मेरा इंतजार कर रही होगी। माँ मेरी मुझसे बहुत प्रेम करती है और मेरी बाट देख रही होगी, इंतजार कर रही होगी। मैं माला माल होकर क्या होंगी, मैं नहीं जानती। माला माल किसे कहते हैं, क्या मुझे वह तुम्हारा माला माल होना चाहिए। कहती कि माला माल क्या होता मैं नहीं जानती। सेठ, अरे चिड़िया तुझे बुद्धि नहीं है, यानी दिमाग नहीं है तेरे अंदर, तू सोना नहीं जानती। सोना या सोने का मतलब किससे, गोल्ड से है। ठीक है, सोना यानी गोल्ड। कहती है कि तू सोने को नहीं जानती, उसी की जगत को तृष्णा है। जगत यानी संसार, ठीक है, और तृष्णा होता है इच्छा यानी लालसा। सारे संसार को तो उसी की लालसा रहती है, सोने की ही, और तेरे अंदर तो बिल्कुल दिमाग नहीं है, तू नहीं जानती कि सोना क्या है। ठीक है, वह सोना मेरे पास ढेर का ढेर है, जिसकी सारे संसार को तृष्णा है। मेरा घर समूचा सोने का, समूचा यानी पूरा सोने का होगा। कहता कि जो तेरा घर मैं बनवाऊंगा सोने का होगा, ऐसा पिंजरा बनाऊंगा कि कहीं दुनिया में न होगा, ऐसा कि तू देखती रह जाएगी। ठीक है, ऐसा बनाऊंगा तू देखती रह जाएगी, तू देखती रह जाए। तू उसके भीतर थिरक फुदक कर मुझे खुश करियो, तेरा भाग्य खुल जाएगा। भाग्य यानी किस्मत चमक जाएगी तेरी, भाग्य खुलना किस्मत चमक जाएगी। ठीक है, तू थिरक फुदक कर मुझे खुश करना, मैं तेरे भाग्य को संवार दूंगा, मैं तेरे भाग्य को बदल दूंगा। अब आगे देखिए, तेरे पानी पीने की कटोरी भी सोने की होगी जिसमें तू पानी पिएगी। चिड़िया, वह सोना क्या चीज होती है। अब कहती है ये सोना क्या होता है। सेठ, तू क्या जानेगी, तू चिड़िया जो है, सोने का मूल्य सीखने के लिए तुझे बहुत सीखना है। बस यह जान ले कि सेठ माधवदास कहता है सोने का मूल्य सीखने के लिए तुझे बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। तू यह जान ले कि सेठ माधवदास तुझसे बात कर रहा है, जिससे मैं बात तक कर लेता हूँ उसकी किस्मत खुल जाती है। तू अभी जग का हाल नहीं जानती। कहता है कि उसकी किस्मत, भाग्य खुल जाता है जो मेरे से बात कर लेता है। अभी तू जग का हाल नहीं जानती, जग यानी संसार का तू हाल नहीं जानती। मेरी कोठियों पर कोठियां हैं, बगीचों पर बगीचे हैं। ठीक है, यानी मेरे अंदर इतना समर्थ है, मैं इतना अमीर हूँ, तुझे भी अमीर बना दूंगा। धन्यवाद, आज हम यहीं तक करेंगे, आगे कल करेंगे। बाय बेटा।